चाइना में क्या आपको पता है चाइना में मिलते हैं रेडीमेड बने बनाए घर। जब भी कोई घर बनवाता है तो सबसे पहले प्लाट खरीदता है, फिर वहाँ पर मिस्त्री लेबर सालों मेहनत से काम करते हैं, तब जाके घर बन पाता है। तो चाइना में ये समय बचाने के लिए यहाँ पर कुछ कंपनियां रेडीमेड घर बनाती हैं। चाइना के कुछ लोग सिर्फ प्लाट खरीद लेते हैं और न्यू बनवा देते हैं, अपने घर का नक्शा जाकर इस कंपनी में दे देते हैं। ये कंपनी कुछ दिनों में उस घर के नक्शे की तरह घर बनाकर तैयार कर देती है। उसके बाद ये कंपनी वाले इस घर को उसी प्लाट पर जाकर फ्लोर बाय फ्लोर सेट कर देते हैं। इससे चाइना में कुछ दिनों में आलीशान घर बनकर तैयार हो जाता है।